टू पल्लवीज किचन। आज हम बनाएंगे चेटीनाड चिकन। ये एक साउथ इंडियन डिश है। ये थोड़ी स्पाइसी होती है और बहुत टेस्टी होती है। इसके लिए हमें चाहिए हाफ kg चिकन, 3 स्लाइस्ड अनियन, करी लीव्स, 8 गार्लिक क्लोव्स, 1/4 कप कोकोनट पाउडर। आप इसकी जगह फ्रेश कोकोनट भी यूज कर सकते हैं। 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून सौंफ, हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टीस्पून नटमेग पाउडर, पिंच ऑफ मेथी दाना, 1 टेबलस्पून लेमन जूस, 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, 3 टेबलस्पून कोरिएंडर सीड्स, 1 ब्लैक कार्डमम, 1 स्टार एनीस, cinnamon stick, 2 bay leaf, 6 dry red chili, 1 green cardamom, 8 cloves, 1 small piece of ginger, 1 tablespoon tamarind pulp, salt to taste, oil for cooking। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। उसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे, लेमन जूस, सॉल्ट और इसको मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसको हम 30 मिनट्स के लिए मैरिनेट होने देंगे। 30 मिनट्स हो गए हैं, चिकन मैरिनेट हो गया है। अब हम चेटीनाड मसाला बनाएंगे। अब हम पैन में ऑयल गरम कर लेंगे। उसमें मेथी सीड्स डालेंगे, धनिया सीड्स, ब्लैक पेपर पाउडर, नटमेग पाउडर, जीरा, सौंफ, गार्लिक क्लोव, बे लीफ, ग्रीन कार्डमम, ब्लैक कार्डमम, सिनेमन स्टिक, लौंग, स्टार एनीस और इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ड्राई रेड चिलीज डालेंगे। इसको भी फ्यू सेकंड्स के लिए सौटे कर लेंगे। ये सौटे हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर लेंगे। हमने फ्लेम को बंद कर दिया। अब इसको हम मिक्सी के जार में डाल लेंगे। इसको हमने जार में डाल दिया। अब हम कोकोनट को सौटे करेंगे और इसमें ही मिक्स कर लेंगे। अब हम पैन में कोकोनट डाल लेंगे। इसको भी हम सौटे कर लेंगे। ये ब्राउन कलर का हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको भी मिक्सी के जार में ऐड कर लेंगे। इसमें हमने कोकोनट भी डाल दिया है। अब इसको हम ठंडा होने देंगे। ये ठंडा हो गया है। अब इसमें हम जिंजर डालेंगे, टैमरिंड पल्प, मेथी दाना सीड्स और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये ग्राइंड हो गया है। चेटीनाड मसाला हमारा रेडी हो गया। अब हम अनियन सौटे करेंगे। सेम पैन में हम ऑयल गरम कर लेंगे। उसमें अनियंस डालेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। और इसमें करी लीव्स भी डाल लेंगे। अब अनियन को हम सौटे कर लेंगे। अनियन को गोल्डन ब्राउन होने तक सौटे कर लेंगे। अनियन सौटे हो गया है। अब इसमें हम मैरिनेटेड चिकन डालेंगे। अब इसमें हम चिकन डालेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। अब चिकन को हम 5 से 7 मिनट्स के लिए कुक होने देंगे। इसको हम चलाते रहेंगे। सेवन मिनट्स हो गए हैं। अब इसमें हम चेटीनाड मसाला डालेंगे। जार में हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। अब इसमें हम ये भी डाल देंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम सॉल्ट डालेंगे।
सॉल्ट हम थोड़ा डालेंगे क्योंकि मैरिनेशन में भी हमने सॉल्ट डाला था। इसको मिक्स कर लेंगे और बॉईल होने देंगे। ये बॉईल होना शुरू हो गया, अब हम इसको ढक देंगे। अब इसको हम 15 मिनट्स के लिए पकने देंगे लो फ्लेम पे। 15 मिनट्स हो गए हैं, चिकन अच्छे से गल गया है, चिकन रेडी हो गया। अब हम इसको सर्व करेंगे। आज की रेसिपी चेटीनाड चिकन। मेरी और वीडियोस के लिए प्लीज सब्सक्राइब करें, प्लीज लाइक एंड शेयर। बाय।